હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો ટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની સ્વાયોધ્ય પોથીના પાઠ ત્રણ અંતરિક્ષ પરી સુનિતા વિલિયમ્સ પાઠ ત્રણના સ્વાદન પોથી તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું તો ચાલો શીખીએ પાઠ ત્રણ સ્વાધ્યન પોથી સૌ પ્રથમ પ્રશ્ન નંબર એક સહી વિકલ્પ ચૂનકર ચોરસ મેં સહી કા નિશાન કીજીએ सवाल नंबर एक सुनीता विलियम्स की माता किस देश की रहने वाली थी तेना चार ऑप्शन आपेला है साचो जवाब बी युगोस्लाविया ने रहवा वाली थी सवाल नंबर बे सुनीता के पिता का व्यवसाय क्या था शिक्षक का डॉक्टर का एंजीनियर का किसान का साचो जवाब थे बी डॉक्टर का व्यवसाय था सवाल नंबर तरण सुनीता विलियम्स किस यान से अंतरिक्ष में पहुंची थी તેના માટે ચાર ઓપ્શન છે ટાઇટન એટલાન્ટિસ ટાઇટેનિક સ્પેસ સ્ટેશન સાચો જવાબ થશે બી એટલાન્ટિસ યાન સે પહોંચી થી સવાલ નંબર 4 સર ઊંચા હોના मुहावरे का अर्थ क्या होता है चार ऑप्शन छे સાચો જવાબ થશે ડી ગર્વ હોના સવાલ નંબર 5 દિન મે દેખાઈ દેને વાલે સપનો કો ક્યા કહેતે હે ચાર ઓપ્શન આપેલા છે સાચો જવાબ થશે બી દિવસ સ્વપ્ન सवाल नंबर छ भाग्यवान शब्द का लिंग परिवर्तन क्या होता है चार ऑप्शन आपला है साचो जवाब बी भाग्यवती सवाल नंबर सात जिस शब्द के अंत में आनी या आनी लगा हो वह शब्द कौन सा है तेनाली चार ऑप्शन आपेला है साचो जवाब थी सी सेठानी सवाल नंबर आठ अवकाश यानि अंतरिक्ष में जाने के लिए किस प्रकार के परिवहन की जरूरत पड़ती है साचो जवाब थी अंतरिक्ष यानि जरूर पड़े सवाल नंबर नौ कल्पना चावला भारत के किस प्रांत की रहने वाली थी चार ऑप्शन आपेला है साचो जवाब थे सी हरियाणा की रहने वाली थी सवाल नंबर दस दीपक भाई पंड्या न्यूरो सर्जन थे अर्थात तेना चार ऑप्शन आपला है साचो जवाब थशे ए स्नायु तंत्र के चिकित्सक थे। ત્યાર બાદ પ્રશ્ન નંબર 2 પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીયે. સવાલ નંબર 1 સુનિતા વિલિયમ્સ કો કિસ ચીઝ સે અધિક લગાવ થા? સુનિતા વિલિયમ્સ કો ભારતીય સંસ્કૃતિ ઓર સંગીત સે ગહરા લગાવ થા. બ સુનિતા વિલિયમ્સ કો કિસ સે પ્રેરણા મિલી થી? સુનિતા વિલિયમ્સ કો અંતરિક્ષ મેં જાનને કી પ્રેરણા કલ્પના ચાવલા સે મિલી થી. उन्होंने कल्पना के स्वप्न को और अपने दीवा स्वप्न को लक्ष्य बनाकर यह मुकाम हासिल किया था सवाल नंबर त्रण व्यवसायिक अनुभव के लिए सुनीता कब और किन किन अकादमी से जुड़ी व्यवसायिक अनुभव के लिए सुनीता विलियम्स सन उन्नीस में अमेरिकी नौसेना अकादमी से जुड़ी इसके बाद उन्होंने नेवल टेस्ट पायलट स्कूल में भी प्रशिक्षण प्राप्त किया और एक परीक्षण पायलट के रूप में कार्य किया सवाल नंबर चार स्पेस वॉक प्रशिक्षण में सुनीता को किस अनुभव से सहायता मिली स्पेस वॉक प्रशिक्षण में सुनीता विलियम्स को गहरे समुद्र में गोता लगाने के अनुभव से सहायता मिली पाँच सुनीता ने अंतरिक्ष में रहकर क्या क्या कार्य किए सुनीता विलियम्स ने अंतरिक्ष में रहकर कहीं कार्य किए जिनमें स्पेस वॉक करना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की मरम्मत और देखभाल वैज्ञानिक प्रयोग और अंतरिक्ष में रहकर व्यायाम और योग जैसी गतिविधियां भी की ताकि शरीर स्वस्थ रहे प्रश्न नंबर त्रन प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक यदि आप अंतरिक्ष में जाए तो सबसे पहले कौन कौन से कार्य करेंगे? अहिया आप प्रश्नों ना जवाब नमूना रूप है तेरे विचारी जाते जवाब यदि मैं अंतरिक्ष में जाऊँ तो सबसे पहले मैं अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करूंगा और अंतरिक्षयान के वातावरण को समझने की कोशिश करूँगा मैं यह भी देखूँगा कि वैज्ञानिक प्रयोगों के लिए कौन कौन से उपकरण उपलब्ध हैं और उनका उपयोग कैसे करना है इसके साथ ही मैं अंतरिक्ष में रहने और कार्य करने के नियमों को ध्यान में रखते हुए अपने कार्यों की योजना बनाऊंगा ताकि मिशन सफल हो सके सवाल नंबर बे क्या आपने कभी धरती से चांद पर या अन्य ग्रहों को गौर से देखा है आपका अनुभव लिखिए हाँ मैंने कई बार धरती पर से चांद को गौर से देखा है पूर्णिमा की रात में चांद की रोशनी और उसकी सतह पर दिखने वाले धब्बे हमेशा मुझे आकर्षित करते हैं दूरबीन से देखने पर उसकी खाइया और पहाड़ियाँ भी स्पष्ट दिखती है जो एक अद्भुत अनुभव है मैंने कभी कभी मंगल और बृहस्पति जैसे ग्रहों को भी दूरबीन से देखा है जो रात के आकाश में छोटे चमकते बिंदुओं के रूप में दिखाई देते हैं सवाल नंबर त्रण हमें अपने सपनों को सफल बनाना हो तो क्या करना पड़ेगा अपने सपनों को सफल बनाने के लिए हमें कड़ी मेहनत लगन और दृढ़ संकल्प की आवश्यकता होती है हमें स्पष्ट लक्ष्य निर्धारित करने होंगे योजना बनानी होगी और उसके अनुसार कार्य करना होगा असफलताओं से सीखना धैर्य रखना और कभी हार न मानना भी सफलता के लिए महत्वपूर्ण है चार सुनीता को पूरे विश्व की बेटी कहना सही है या नहीं अपने सुझाव लिखिए सुनीता विलियम्स एक भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री है जिन्होंने अंतरिक्ष में कई रिकॉर्ड बनाए हैं उन्हें पूरे विश्व की बेटी कहना सही है क्योंकि उन्होंने न केवल भारत का बल्कि पूरे विश्व का नाम रोशन किया है उनके कार्य और उपलब्धियां महिलाओं और युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है और उन्होंने विज्ञान और अंतरिक्ष अन्वेषण में भी वैश्विक योगदान दिया है पांच अंतरिक्ष यात्रा में आने वाली कठिनाइयों को अपने शब्द में लिखिए अंतरिक्ष यात्रा में कई कठिनाइयाँ आती है जैसे शून्य गुरुत्वाकर्षण के कारण शारीरिक परिवर्तनों का सामना करना अंतरिक्ष यान में सीमित स्थान और एकांतवास विकिरण का खतरा और पृथ्वी से दूर रहने का मनोवैज्ञानिक प्रभाव इसके अतिरिक्त तकनीकी खराबी आपातकालीन स्थितियाँ और पुनः प्रवेश के दौरान आने वाली चुनौतियाँ भी अंतरिक्ष यात्रा का हिस्सा है प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए अहियाँ आपेली पंक्तियों ना भावार्थ है पहली पंक्ति है कोशिश करने वालों की हार नहीं होती लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती तेनों अर्थ लिखी शिकाए यह पंक्तियाँ हमें निरंतर प्रयास करने और चुनौतियों से न घबराने का संदेश देती है इसका अर्थ है कि जो व्यक्ति किसी कार्य को करने के लिए लगातार प्रयास करता है उसे कभी हार का सामना नहीं करना पड़ता जिस प्रकार एक नाव लहरों से डर कर कभी नदी पार नहीं कर सकती उसी प्रकार जीवन में आने वाली कठिनाइयों और बाधाओं से डर कर हम कभी अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच सकते सफलता प्राप्त करने के लिए हमें निडर होकर चुनौतियों का सामना करना चाहिए और अपने प्रयासों में कमी नहीं आने देनी चाहिए यह पंक्तियां कर्मठता साहस और दृढ़ निश्चय का महत्व बताती है प्रश्न नंबर पांच नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और पहचान कर उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करके लिखिए अह आपेला चित्र विषय लखवानुजे आपेलु चित्र से नाम पीटी उषा, जन्म तारीख 27 जून 1964, जन्मस्थल पयोली कोजिकोड केरल में व्यवसाय भारतीय एथलेटिक यानी कि दौड़वीर है जीवन उन्होंने पयोली एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है उन्हें कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भारत का प्रतिनिधित्व किया है और कई पदक जीते हैं बीजो फोटो एनिबेसेंट જન્મ તારીખ એક દસ અઢારસો સુડતાલીસ જન્મસ્થળ ફ્લેગમ લંદન ઇંગ્લેન્ડ વ્યવસાય મહિલા અધિકાર કાર્યકર્તા લેખિકા હતા જીવન એનિબેસન્ટ મહિલા અધિકારી ઓર હોમરૂલ કાર્યકર્તા શિક્ષણવિદ ઓર ભારતીય રાષ્ટ્રવાદકી પ્રચારક હતી ત્યાર પછી નામ છે મધર ટેરેસા જન્મ તારીખ છવ્વીસ આઠ ઓગણીસો દસ જન્મસ્થળ સ્કોપ જે ઓટોમન સામ્રાજ્ય વ્યવસાય મિશનરી जीवन अपना जीवन गरीबों बीमारों और असहायों की सेवा में समर्पित कर दिया उन्होंने मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की उन्नीस में नोबेल शांति पुरस्कार को सम्मानित किया गया था पच्चीनों से कल्पना चावला जन्म तारीख सत्तर तरह उन्नीस सौ बासठ जन्मस्थल करनाल हरियाणा भारत व्यवसाय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और इंजीनियर जीवन है अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला थी कोलंबिया अंतरिक्ष यान से पहले अंतरिक्ष उड़ान भरी 2003 में कोलंबिया आपदा में उनकी मृत्यु हो गई पच्चीनों नाम से सायना नेहवाल जन्म तारीख सत्तर तरन उन्नीस सौ नेव जन्मस्थल हिसार हरियाणा व्यवसाय बैडमिंटन खिलाड़ी है जीवन विषय साइना नेहवाल भारत की एक प्रमुख बैडमिंटन खिलाड़ी है उन्होंने 2012 के लंदन ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था जो ओलंपिक में बैडमिंटन में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी पच्चीनों लता मंगेशकर जन्म तारीख अठावी नौ उतरीश जन्मस्थल इंदौर मध्य प्रदेश व्यवसाय पार्श्व गायिका जीवन लता मंगेशकर एक भारतीय पार्श्व गायिका थी जिन्हें भारत की सबसे महान और प्रभावशाली गायिकाओं में से माना जाता है प्रश्न नंबर छह नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और गुब्बारों में लिखे अर्थ को उसके मुहावरे के साथ रेखा करके जोड़िए गुब्बारा साथ जोड़वाना जे आ रीते जोड़ी मैं शकाय जोड़ेला है आ मुजब ते जोड़शो प्रश्न नंबर सात अपने विचार लिखिए एक यदि सुनिता विलियम्स अंतरिक्ष यात्री न होती तो विचारी ने जवाब लिखवा है यदि सुनिता विलियम्स अंतरिक्ष यात्री न होती तो शायद वह एक डॉक्टर या इंजीनियर होती जैसे कि उन्होंने बचपन में सोचा था हो सकता है कि वह पानी के नीचे अभियानों में शामिल होती क्योंकि उन्हें तैराकी और पानी के खेल का बहुत शौक है या फिर वह एक सफल एथलेटिक भी हो सकती थी क्योंकि उन्हें खेलकूद में भी बहुत दिलचस्पी है बीजू थे यदि आप यंत्रिक्ष यात्री बन जाए तो यदि मैं अंतरिक्ष यात्री बन जाऊँ तो यह मेरे जीवन का सबसे बड़ा सच होने जैसा होगा मैं ब्रह्मांड की अनंत गहराइयों को देखने और अंतरिक्ष में पृथ्वी को दूर से निहारने का अद्भुत अनुभव प्राप्त करूंगा मैं वैज्ञानिक अनुसंधानों में योगदान दूंगा और नई खोजों में अपना योगदान दूंगा। तरण, यदि हमारा घर चंद्र पर होता तो यदि हमारा घर चंद्र पर होता तो हमें स्पेस शूट पहनना पड़ता क्योंकि वहाँ हवा नहीं होती हम ऊंचाई तक कूद सकते और खाना पीना पृथ्वी से लाना पड़ता जीवन रोमांचक लेकिन कठिन होता चार यदि आप एक दिन सुबह उठे और आपको पता चले कि आपका घर एक द्वीप के ऊपर है और वहाँ आपके सिवा कोई नहीं है तो यदि अगर मुझे ऐसा पता चले कि मेरा घर एक द्वीप पर है और वहाँ कोई नहीं है तो पहले मैं हैरान हो जाऊँगा फिर मैं आसपास का निरीक्षण करूँगा खाने पीने की चीज़ें देखूँगा और मदद के लिए कोई उपाय सोचूंगा धीरे धीरे मैं खुद को संभालने और सुरक्षित रहने की व्यवस्था और कोशिश करूँगा त्यारबाद प्रश्न नंबर आठ नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और उसके आधार पर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों की जोड़ी बनाइए राजा तो रानी શેર તો શેરની વર તો વધુ લડકા તો લડકી દાદા તો દાદી આ રીતે તમે શબ્દોની જોડી બનાવશો અહીં આપણા પાઠ ત્રણના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સ્વાયોધ્યન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે તથા જો તમારે તેની પીડીએફની જરૂર હોય તો તે તમે આપણી એપ્લિકેશન પરથી મેળવી શકો છો એપ્લિકેશનની લિંક પણ વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપેલા વિડીયોની જો તમારે પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથે પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતાં તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતાં તમે પાઠની પીડીએફ સ્વાધ્યાયની પીડીએફ સ્વાધ્યાય પોથીની પીડીએફ પાઠના વિવિધ વિડીયોઝ સ્વાધ્યાયના વિડીયોઝ સ્વાધ્યન પોથીના વિડીયોઝ બધું જોઈ શકો છો અને ડાઉનલોડ પણ માત્ર એક ક્લિકમાં કરી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપને સપોર્ટ કરજો ડાઉનલોડ કરજો થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો